नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक छोटी सी प्रॉब्लम के बारे में। अगर आप अपने मोबाइल में कंप्यूटर में हेडफोन कनेक्ट कर रहे हो और आपको दिक्कत आ रही है कि उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, यानी आपके हेडफोन में आवाज़ नहीं आ रही है, कनेक्ट तो हो जा रहा है आपके मोबाइल से पर उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो उसको हम ठीक कैसे करेंगे आइए जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इसका वॉल्यूम बढ़ाना है, यानी अपने हेडफोन का जो वॉल्यूम है आपको इसे इंक्रीज़ करना है। इसके बाद आपको उसे कनेक्ट करना है, तो मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ अपने मोबाइल से। आपको भी सेम टू सेम कर लेना है। मैं इसे सर्च करता हूँ, फिर से इस पर टच करता हूँ और कनेक्ट कर लेता हूँ। आपको भी सेम टू सेम कर लेना है। अब यहाँ पे आपको कुछ करनी है सेटिंग। आपको पहले बैक करना है और सब कुछ बंद कर देना है, सेटिंग्स वगैरह बंद कर देना है। फिर आपको सेटिंग्स में आना है जहाँ पे आपका ब्लूटूथ कनेक्ट है, तो मैं ब्लूटूथ में आता हूँ। यहाँ पे आपको दिखाई देगा कनेक्टेड। इसके बाद आपको एरो ऑप्शन दिखाई देगा। जो एरो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको इसकी सेटिंग में चले जाना है, एरो पे टच करना है और ये आपके ऑप्शन बंद होंगे, तो ये आपको चालू कर लेने हैं। अगर आपके चालू हैं तो आपको कुछ इस तरीके से बंद करके फिर चालू कर लेने हैं। इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। इसके बाद आपका जो ब्लूटूथ हेडफोन है उसमें से आवाज़ आने लग जाएगी। तो शायद आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आए मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।